गुड इवनिंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा होगा कि मैंने बताया था कि मैं इतने दिन से वीडियो क्यों नहीं बन। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपनी कैट लूसी एंड पूची से मिलाऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है पूसी, मेरी बड़ी वाली कैट, और ये है लूसी, मेरी छोटी वाली कैट। ये दोनों ही बहुत क्यूट है। लूसी, प्यारी सी लूसी, लूसी, सो क्यूट एंड स्वीट। सो फ्रेंड्स, आज का व्लॉग यही खत्म होता है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।